short sound of vowel I. Say the names of the pictures aloud and notice the short sound of vowel I. Bib, B-I-B, bib. Nib, N-I-B, nib. Rib, R-I-B, rib. Win, B-I-N, bin. Tin, T-I-N, tin. Pin, P-I-N, pin. Lip, L-I-P, lip. Zip, Z-I-P, zip. Sip, S-I-P, sip. Pig, P-I-G, pig. Dig, D-I-G, dig. Fig, F-I-G, fig. अब हम प्रैक्टिस करते हैं, कुछ पिक्चर्स बनाई हैं और शॉर्ट साउंड ऑफ वॉवेल आई, इनमें आप कलर करेंगे। कलर फिल करने के बाद मीनिंग लिखेंगे। पहले कलर फिल करते हैं, अब मीनिंग लिखेंगे। पहचानो पिक्चर किसकी है? यह है रिव, R-I-B, रिव। पिन में कलर फिल कीजिए। पिन, P-I-N, पिन। P-I-N, पिन। सिप, S-I-P, सिप। निब, N-I-B, निब। बिब, B I B, बिब। लिप है ये, कलर फिल करो पहला। अब लिखते हैं L-I-P, लिप। ये बिन है, B-I-N, बिन। T-I-N, टिन। जिप में कलर फिल कीजिए। Z-I-P, जिप। ये एक बाउल में दूध रखा हुआ है और ये बिस्किट दूध में डिप कर रहे हैं। भिगो के खाने के लिए हम दूध में भिगोते हैं बिस्किट को, तो डिप बोलते हैं। तो डिप की स्पेलिंग क्या है?
डी आई पी डिप। ये रिम है।